प्रश्न, आर्क वेल्डिंग कितने प्रकार के होता है? उत्तर, आर्क वेल्डिंग 5 प्रकार के होता है। 1. SAW सबमर्ज आर्क वेल्डिंग। 2. SMAW शिल्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग। 3. FCAW फिलर कोटिंग आर्क वेल्डिंग। 4. GTAW गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। 5. GMAW गैस मेटल आर्क वेल्डिंग। ये 5 प्रकार है आर्क वेल्डिंग के।